अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फऊजु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह ला यख्फा अलैहि शैउन फिल अर्दि वला फिस समा हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहामि कैफ यशा ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहु नबियुन अमीनुल करीम ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سورة آل عمران کی آیت نمبر پانچ اور آیت نمبر چھ ان دونوں کو میں نے تلاوت کیا چار تک گزشتہ تفسیر میں ہو چکی اور میں نے پہلے بتایا کہ آپ یہ بات ذہن میں رکھیں یاد رکھیں کہ یہ جو ہماری یہ تفسیر چل رہی ہے یہ 80 آیتوں تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ساتھ نازل فرمائی اور یہ اس لیے نازل فرمائی کہ نجران کے نصارہ سے سرکار کا مناظرہ ہوا یہ ایک بیک گراؤنڈ آپ کو ہمیشہ ذہن میں رکھنا ہے اس لیے کہ انہی کا رد چل رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب کی تائید میں کہ میرے محبوب نے جو کہا وہ سچ ہے اور اے عیسائیو تم غلط ہو تم باطل پر ہو یہ بیان کرنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی تو اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا ذکر ہوا اللہ کی معبودیت کا ذکر ہوا اللہ حی و قیوم ہے نا اور ایسے اوصاف والا کہ حضرت عیسیٰ میں وہ چیزیں نہیں پائی جاتی کہ تم انہیں خدا کا بیٹا کہہ سکو اسی طرح اب آگے ارشاد فرماتا ہے ان اللہ لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء بے شک اللہ وہ ہیں کہ جس پر کوئی بھی چیز زمین و آسمان میں پوشیدہ نہیں ہے نہ زمین میں پوشیدہ نہ آسمان میں پوشیدہ اللہ پر کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے اب یہ زمین اور آسمان ہی کا ذکر فرمایا اس میں بھی پہلے زمین کا پھر آسمان کا ذکر فرمایا چونکہ ہمارا تعلق زمین سے زیادہ ہے اس لیے پہلے زمین کا ذکر فرمایا اور آسمان کی بھی ہمیں تھوڑی بہت معلومات ہے لیکن کم زمین سے کم ہے اس لیے بعد میں آسمان کا ذکر فرمایا اور اس کے علاوہ کے بھی بہت سے عالم ہیں تو ان کا بھی علم اللہ کے پاس ہے ان چیزوں کا بھی علم اللہ کے پاس ہے لیکن اللہ نے ان کا ذکر نہیں کیا اس لیے کہ انسان کا جو زیادہ تر واسطہ علم سے ہے وہ زمین و آسمان تک ہے ہم زمین کی چیزوں کو جانتے ہیں آسمان میں چاند ستارے ہے نا آسمان بادل بارش یہ ساری چیزیں ہم جانتے ہیں اور اللہ کے رسول کے بتانے سے پھر ہم نے فرشتوں کو جانا ہے ہم نے عرش و کرسی لوح و قلم وغیرہ یہ ساری چیزیں جانی جنت جہنم سدرۃ المنتہا یہ ساری چیزیں آسمانوں میں ہیں ہم نے یہ جانی سات آسمان ہیں یہ ہم نے جانا لیکن یہ اللہ کے رسول کے بتانے سے جانا تو پھر بھی بہرحال تو زمین و آسمان کے تعلق سے ہمیں کچھ نالج ہے کچھ معلومات ہے اس کے علاوہ جو عالم ہے اس میں کیا ہے کیسی مخلوقات ہے اور کیا کیا ہے ہمیں کچھ نہیں پتہ وہ سب پوشیدہ اور ہمارا وہ سبجیکٹ ہی نہیں ہے اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمارے سبجیکٹ کی بات تھی وہ فرمائی زمین و آسمان میں جو کچھ ہے اللہ سب جانتا ہے اللہ پر کوئی چیز پوشیدہ نہیں کوئی چیز پوشیدہ نہیں اب پوشیدہ ہونے کی دو چیزیں پوشیدہ معنی چھپا ہونا پوشیدہ ہونا کا مطلب چھپا ہوا ہونا چھپے ہوئے ہونے کی دو قسمیں دو ٹائپ ہے ایک تو یہ کہ وہ چیز ہے ہی نہیں تو ہم سے چھپی ہوئی ہے ایک وہ چیز کہ جو ہے ہی نہیں مثال کے طور پر میرا پوتا یا میری پوتی میرا نواسا یا میری نواسی یا میرا پر پوتا پر پوتی نواسا پر نواسا پر نواسی یہ جو ہیں یہ ہم سے پوشیدہ ہیں وہ ہے بھی نہیں ابھی تو ہم سے چھپے ہوئے ہیں ہے نا ایک یہ چیز ہے کہ جو چیز ہے ہی نہیں ابھی تک ہے نہیں اور ہم سے چھپی ہوئی ہے اور دوسری چھپی ہوئی چیز وہ ہے کہ جو ہے لیکن پھر بھی چھپی ہوئی ہے چونکہ ہمارے سامنے نہیں ہے اس لیے چھپی ہوئی ہے مثال کے طور پر آج دنیا میں ایسی بہت سی جگہیں ہیں جو ہم سے چھپی ہوئی ہے ہم نے تصویر میں بھی نہیں دیکھی ہوگی ان جگہوں کو ایسی بہت سی جگہ ہوگی ہے نا پوری دنیا بھری پڑی ہے ایسی جگہوں سے کہ ہم گئے نہیں لیکن جہاں نہیں گئے ہم نے کچھ چیزیں تصویروں میں دیکھ لی ہاں اب یعنی کہ اگر کوئی آپ لیبرٹی آف پیرس یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں انگلینڈ کا جو برج ہے وہ چیزیں ہیں یا اس طرح کی یعنی کچھ چیزیں ہیں جن کے بارے میں اگر آپ سے پوچھ لیا جائے اہرامات ہیں مصر کے اہرامات ہیں پیرامیڈ ہے اگر یہ آپ کو پوچھا جائے چائنا کی وال ہے آپ کہیں گے کہ وہاں جا کر نہیں دیکھی لیکن تصویر میں تو دیکھیے کہ وہ کیسی ہے ہاں اتنا تو دیکھا ہے لیکن کچھ چیزیں تو وہ ہیں جو فی الحال دنیا میں موجود ہے پھر بھی آپ نے نہیں دیکھی ہے
कितने लोग ऐसे हैं, कितनी चीज़ें ऐसी हैं जो आपने नहीं देखी, और सबसे बड़ी बात यह कि कितने जिन्नात हैं दुनिया में जो हमने नहीं देखे। कितने जिन्नात हैं हमारी मस्जिद में, पता नहीं कितने आते होंगे और आकर नमाज़ पढ़कर जाते होंगे, रात में कितने रहते होंगे हमें नहीं पता। हाँ, एहतिकाफ़ करने वाले बैठते हैं वो, उन्हें नहीं पता चलता, जो 24 घंटा मस्जिद में होते हैं उन्हें भी नहीं पता चलता। तो होते हैं, बहुत सी चीज़ें मौजूद हैं लेकिन हमसे पोशीदा हैं। तो पोशीदा होने की दो सूरतें, एक तो वो जो है ही नहीं और हमसे छुपी हुई है, यानी अभी वजूद ही नहीं हुआ, और एक वो जो हैं लेकिन हमसे छुपी हुई। अल्लाह तबारक व तआला जो नहीं है अल्लाह से वो भी छुपा हुआ नहीं है, और जो मौजूद हैं वो भी अल्लाह से छुपा हुआ नहीं है। दोनों टाइप जो अल्लाह से छुपी हुई नहीं है। मिसाल के तौर पर हमारी कयामत तक की नस्लें, हमारी यानी हमारे पर पोते, लकड़ पोते, धकड़ पोते, नवासे पर नवासे है ना, जितने हैं, ये छोटा बच्चा जिसकी अभी शादी भी तय नहीं हुई, अभी सोचा भी नहीं बच्चे ने कि मैं शादी करूँगा, कब करूँगा, है ना, और उसका बच्चा होगा या नहीं होगा अल्लाह जानता है, और फिर उसके बच्चों के बच्चे कयामत तक जितनी नस्लें चलेगी नहीं चलेगी अल्लाह सब जानता है। तो जो नहीं हुआ है, अभी तक मौजूद नहीं हुआ, अल्लाह उसे भी जानता है। कयामत में क्या क्या होगा, कयामत तो अभी नहीं आई है, लेकिन जो कुछ होने वाला है कयामत में अल्लाह वो भी जानता है। और जितनी चीज़ें मौजूद हैं, हो चुकी हैं या होंगी, सब अल्लाह जानता है, अल्लाह से कोई चीज़ पोशीदा नहीं है। ये अल्लाह ने अपना गैब का इल्म बताया, अपना इल्म बताया, सिर्फ गैब का नहीं, अपना इल्म बताया कि मेरा इल्म कितना ज़्यादा है। ये वसी इल्म, ये वसात इल्म है अल्लाह तबारक व तआला की, कि इतना ज़्यादा इल्म है अल्लाह के पास, उससे कोई चीज़ पोशीदा नहीं, कोई चीज़ छुपी हुई नहीं है। तो अब यहाँ उन ईसाइयों का रद्द ये किया जा रहा है कि ईसाइयों ने कहा कि आपने देखा नहीं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो जो हैं लोग अपने घरों में क्या खाते थे, क्या दोपहर में खाया, क्या रात में खाया, और कितना खा कर कितना बचा कर पेटी में रखा। पहले फ्रिज नहीं थे, हाँ तो पेटियाँ चलती थी लकड़े की, हाँ उसमें संभाल कर रख दिया जाता था, भाई दोपहर में बच गया तो शाम में काम आ जाएगा, शाम में बचा तो सुबह काम आएगा, वो एक लकड़े की पेटी जैसा होता था संदूक, हाँ उसमें रख देते थे, हमने तो देखा हुआ है ना, ये फ्रिज तो बाद की पैदावार है। तो ये सारी चीज़, तो क्या उन्होंने घर में खाया, घर में क्या खाया और क्या बचा के रखा, हत ईसा बता देते थे, ए बच्चे आज तूने दोपहर में ये खाना खाया तुम्हारे घर वालों ने और तुमने इतना बचा कर रखा है, हत ईसा बता देते थे, है ना। तो ये जो बताते थे, तो इन्होंने कहा, नजरान के ईसाइयों ने कहा कि देखा हत ईसा तो जो है जो खाते थे घर में छुपा कर, हत ईसा के सामने नहीं वो भी बता देते थे। अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह से तो कोई चीज़ पोशीदा नहीं है, अगर थोड़ा सा इल्म गैब अल्लाह ने किसी को दे दिया तो वो खुदा नहीं हो जाएगा। अगर अल्लाह ने किसी को थोड़ा सा इल्म गैब दे दिया और अगर उसने जान लिया तो उससे वो खुदा नहीं हो जाएगा, ना खुदा का बेटा होगा, ये लाजिम नहीं आता। इससे अल्लाह ने अपने महबूब को कितना इल्म अता फरमाया और कितने उलूम गैबी अता फरमाए, लेकिन अल्लाह के रसूल ना अल्लाह के बेटे हुए ना अल्लाह हुए। माबूद नहीं हुआ कि हम उनकी पूजा शुरू कर दें, हम उनकी परस्तिश और इबादत शुरू कर दें, नहीं, अल्लाह ने अपने महबूब को सबसे ज़्यादा इल्म गैब अता फरमाया, सबसे ज़्यादा, है ना। इससे पहले भी मैंने इसकी वजाहत की है कि अल्लाह का इल्म इतना है, इतना कसीर है, इतना ज़्यादा कि सारी मखलूकात का इल्म, जिसमें तमाम अंबिया, मुरसलीन, औलिया, अल्लाह के रसूल सब आ गए, सब का इल्म मिला दो तो अल्लाह के इल्म के सामने इतना ही है कि अल्लाह का इल्म समंदर है तो उसका एक कतरा सारी मखलूकात का इल्म है, उसका एक कतरा सारी मखलूकात का मिलकर इल्म है, है ना। लेकिन रसूलुल्लाह को अल्लाह ने इतना इल्म दिया है कि सारी कायनात का इल्म मिला दिया जाए तो रसूलुल्लाह का इल्म समंदर है और सारी कायनात का, सारी मखलूकात का इल्म मिलकर सरकार के इल्म के सामने कतरा है, एक कतरा है, ये है। लेकिन इतना इल्म अता फरमाया, इतने उलूम गैबिया अता फरमाए, लेकिन अल्लाह के रसूल को हम कभी भी खुदा नहीं कहते। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं, यानी अहले सुन्नत व जमात कहते हैं कि अल्लाह के रसूल को भी इल्म गैब अता किया गया, तो कुछ कहते हैं ये तुमने शिर्क किया, गैब तो सिर्फ अल्लाह जानता है। अरे ईसा अलैहिस्सलाम जानते हैं, अल्लाह कुरान में बयान फरमाता है कि हत ईसा को इल्म गैब है, जो कुछ तुम अपने घरों में खाते और बचा कर रखते हो हत ईसा बता देते हैं। तो ये हत ईसा के लिए इल्म गैब है,
दूसरी बात ये कहते हैं शिर्क हो गया, हालांकि ये शिर्क किसी तरह नहीं हो सकता। अल्लाह का इल्म ज़ाती है, वो खुद से जानता है और उसके रसूल अल्लाह के बताने से जानते हैं, अल्लाह ने जितना बताया उतना जानते हैं। अच्छा, दोनों के इल्म में फ़र्क है, बहुत बड़ा फ़र्क है ना। वो फ़र्क क्या है? अल्लाह तमाम तफसीलात और जुज़ियात के साथ जानता है, अल्लाह के रसूल सिर्फ कुल्लियात को जानते हैं। अल्लाह के रसूल सारा इल्म रखते हैं, अल्लाह ने सब कुछ अता फरमाया, सारी कायनात का इल्म गैब अता फरमा दिया, वो सब जानते हैं। लेकिन कैसा, मिसाल के तौर पर अगर यानी एक बंदा है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, वो हत आदम से लेकर क़यामत तक के सारे इंसानों को जानते हैं, उनके नाम उनके बाप दादा के नाम जानते हैं, उनका कबीला अंसारी शेख पठान सैयद ये सब जानते हैं, और कितने जन्नती हैं कितने जहन्नमी हैं वो टोटल भी जानते हैं, ये भी जानते हैं। लेकिन अल्लाह का इल्म कैसा है? अल्लाह का इल्म इतना ज़्यादा है कि अल्लाह तफसीलात क्या, मिसाल के तौर पर आपकी पूरी बॉडी है, आपकी पूरी बॉडी में कितने बाल हैं उनकी गिनती अल्लाह जानता है, आपकी चमड़ी कितने यानी कि माइक्रोज जो छोटे छोटे बारीक के टुकड़े होंगे है ना, जिन्हों हम यानी कि यूँ कह लें कि एटम कह लें, हाँ एटम कह लें, एटम कि एक छोटा सा ज़र्रा, फिर उस ज़र्रे से एक ज़र्रा मिला, फिर उसे हज़ार ज़र्रे मिले तब जाकर एक नुक्ता बना, हज़ार ज़र्रे मिले तब जाकर एक नुक्ता बना, और ऐसे नुक्ते मिल मिल कर लाखों करोड़ों नुक्ते मिले तब जाकर हमारी पूरी बॉडी बनी। सिर्फ जिल्द की, चमड़े की बात कर रहा हूँ, अंदर का निज़ाम तो और अलग चीज़ है। तो इतनी चमड़ी बनी, इन ज़र्रों की कितनी तादाद है अल्लाह उसे भी जानता है, कितनी रगें हैं उसमें कितना खून दौड़ता है कितना ग्राम दौड़ता है कि सब जानता है अल्लाह तबारक व तआला है ना। इसी तरह से अल्लाह तबारक व तआला जो है इस पूरी यानी कि ज़मीन में कितने ज़र्रे हैं, सात ज़मीनों में कितने ज़र्रे हैं, इसमें कितना पानी है, पानी में कितने कतरे हैं, कितना ऑक्सीजन और कितना हाइड्रोजन नाइट्रोजन, ये सब अल्लाह को पता है, अल्लाह सब जानता है। तो वो तो हर बारीक से बारीक चीज़ को जानता है। हम ये नहीं कहते हम अल्लाह के रसूल के लिए सिर्फ गैब मानते हैं, हमारा ये अकीदा, और वो भी ये नहीं कि हमेशा से सब जानते थे, खुद से जानते थे नहीं, अल्लाह के बताने से। और कब जाना, कहते थोड़ा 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 जानते गए, अल्लाह बताता गया, रसूल जानते गए यहाँ तक के अल्लाह ने कुरान में फरमाया वो अल्लमका मालम तकुन तालम, अब महबूब जो कुछ आप नहीं जानते थे हमने आपको बता दिया, जो कुछ आप नहीं जानते थे यानी अल्लाह खुद कुरान में फरमाता है महबूब आप पहले नहीं जानते थे हमने आपको बताया, हम वही मानते हैं। अल्लाह के रसूल पहले से खुद से सब कुछ नहीं जानते थे, अल्लाह ने बताया यहाँ तक के और अल्लमा का मालम तकुन, जो कुछ नहीं जानते थे सब बता दिया, सब बता दिया। अब तुम लिस्ट बनाओ कि रसूल क्या नहीं जानते, वो इस लिस्ट में आ जाएंगे। अच्छा, एक यानी सवाल होता है, एक सवाल होता है बड़ा ख़तरनाक सवाल, इन्हें लगता है कि बड़ा ख़तरनाक है, लेकिन ये कितना ज़्यादा ख़तरनाक है वो इनको नहीं पता। हाँ, ये कहते हैं अच्छा अल्लाह के रसूल सब देखते हैं, तुम ये कहते हो कि अल्लाह के रसूल सब देखते हैं, अल्लाह के रसूल को सब पता है, तो ये मियाँ बीवी तुम बेडरूम में जब अकेले होते हो तो अल्लाह के रसूल वहाँ भी वो भी देखते हैं तो गधे क्या अल्लाह नहीं देखता? अल्लाह नहीं देखता, अल्लाह भी तो देखता है, तो अल्लाह से नहीं शर्म आती है, रसूलुल्लाह से शर्म आती है, अल्लाह से अल्लाह भी देखता है रसूलुल्लाह। हाँ, ये देखने का मतलब ये नहीं, देखने ये कि वहाँ यूँ ऐसे मुंडी करके देख रहे हैं हाँ क्या कर, नहीं ऐसा ये मुराद नहीं है। अल्लाह और उसके रसूल जानते हैं, उन्हें इल्म है ना, ये देखने का हालांकि कोई चीज़ पोशी अल्लाह से कोई चीज़ पोशीदा नहीं, तो तुम जो भी काम करते हो ना, जो भी काम तो अल्लाह से तो छुपाई हुआ नहीं है, तो तुम्हें यहाँ कहाँ यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर इल्म है तो उसमें कोई हर्ज नहीं। और इस पर सबसे बड़ी दलील वो हदीस मुबारका है कि जिसमें हज़रत हुज़ाफ़ा ने एक दिन उनको यानी लोग चिढ़ाते थे कि तू तेरे बाप की औलाद नहीं है, अब्दुल्ला हत अब्दुल्ला नाम था, उनके बाप का नाम हुज़ाफ़ा है, तो कहते तू तेरे बाप हुज़ाफ़ा की औलाद नहीं है, ये चिढ़ाते थे लोग उनको, चिढ़ाते बुरा यानी ये कहते कि तू तो किसी और की औलाद है, इसलिए कि फेस जो है मिलता नहीं था, हाँ फेस मिलता नहीं, तो इस तरह चिढ़ाते थे। अब ये तो है ना अल्लाह की तख्लीक है, अल्लाह जिसको जैसा, हमारी औलादें होती है तो कोई बाप जैसा लगता है, कोई माँ जैसा लगता है, कोई डिफरेंट बिल्कुल अलग लगता है, हम सोचते रह जाते ये खानदान में किस पर पड़ा है
हाँ किस पर पड़ा भाई, ये तो इससे यानी ये ज़रूरी नहीं है कि वो हाँ यानी ददियाल में से या ननियाल में से किसी ना किसी पर वो पड़ा होता है, ये मुशाबहत पाई जाती है। बहरहाल तो लोग जो उनको कहते थे तो तुझे बाप की औलाद दी। अब एक दिन जब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म के ताल्लुक से लोगों ने मुनाफिकीन ने बात की, ये बहुत बड़े आए, देखिए मुनाफिकीन क्या बात करें, ये बहुत बड़े आए, कहते हैं कि कयामत तक के सब लोगों का मुझे पता चल गया, इल्म हो गया कि कौन जन्नती कौन जहन्नमी, हम इनके बीच में बैठते हैं वो हमको तो पहचानते नहीं, और कयामत तक के लोगों की बात करते हैं कि कौन मोमिन होगा कौन काफिर होगा, मैं सबको पहचानता हूँ, है ना, हम यहाँ इनके सामने यानी सामने वालों को पहचानते नहीं और कयामत तक के लोगों की बात कर रहे हैं, ये तो यानी ऐसे मजाक उड़ा रहे थे। सरकार को पता चला, सरकार खुतबा इरशाद फरमाया, जलाल में फरमाते हैं मा बालो अक्वामिन तईनु फी इल्मी, ये लोगों को क्या हो गया है जो मेरे इल्म में ताना मारते हैं, मेरे इल्म में टोन मारते हैं कि ये पता नहीं है, पूछो जो पूछना है पूछ लो, अभी यहीं खड़े खड़े सब बता दूंगा, पूछो जो पूछना हो, जलाल में फरमा रहे हैं। अब ये अब्दुल्लाह इब्ने हुज़ाफ़ा वहीं बैठे हुए हैं, इन्होंने सोचा मौका अच्छा है, मौका अच्छा है, ऐसे तो पूछ नहीं सकते कि फालतू का सवाल है, लेकिन आज मौका अच्छा है, सरकार ने फरमाया जो पूछना हो पूछ लो, तो खड़े हो गए, या रसूलल्लाह मैं नबी, रसूलल्लाह मेरे वालिद कौन, सरकार ने फरमाया अबू का हुज़ाफ़ा, तेरा बाप हुज़ाफ़ा है, खुश हो गए, अब कोई बोल के बताओ, अब कोई बोल कर बताओ, हाँ तो खुश होकर बैठ गए कि अब किसी में हिम्मत नहीं है कि बोल कर दिखाए, सरकार ने सर्टिफिकेट दे दिया कि मेरा बाप हुज़ाफ़ा है, मेरा बाप हुज़ाफ़ा, हाँ अच्छा, और फिर एक बंदा खड़ा हुआ दूसरा, अब ये मुनाफिकीन में से था, इसने सोचा, ये देखें इसकी सोच क्या है कि बाप का बता दिया कि हुज़ाफ़ा, उसमें कौन सी बड़ी बात है भाई, वो खुद ही कहता है कि मेरा बाप, यानी अब्दुल्लाह इब्ने हुज़ाफ़ा लोगों में मशहूर है भाई, शाहिद रज़ा इब्ने नज़ीरुल क़ादरी, है ना, सब जानते हैं कि भाई नज़ीर अहमद का ये बेटा है शाहिद रज़ा, ये तो सब जानते, तो ये कोई बड़ी बात थोड़ी ना कि बाप बता दिया, तो कहते मैं पूछता हूँ ऐसा सवाल जो नहीं बता पाएंगे, अब खड़ा हुआ, अब पूछता है मेरा ठिकाना कहाँ है, आखिरत में मेरा ठिकाना कहाँ है, सरकार ने फरमा फिन्नार, तू जहन्नमी है, तू जहन्नमी है, तो मुँह लटका कर बैठ गया कि सरकार ने पोल खोल दिए, हाँ पोल खोल दी कि तू जहन्नमी है, बता दिया, इसलिए कि आज जलाल में थे, आज जो पूछोगे मैं बता दूंगा, तो बता दिया, हालांकि वैसे नहीं बताते थे लेकिन आज जलाल आया तो बता दिया। तो कहने का मकसद ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है, अल्लाह के रसूल को ये सारा इल्म है, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस ये सारी चीज़ें बताने के लिए, मलकुल मौत, अब मलकुल मौत को देखें, अच्छा ये कि अल्लाह के रसूल को ये सब जानने और देखने के लिए हम कहते हैं हाजिर और नाजिर हैं, तो ये कहते हैं कि अच्छा यानी तुम्हारी मस्जिद में यहाँ भी तुम्हारे पास भी मौजूद हैं, वहाँ तुम्हारे मोहल्ले में भी मौजूद हैं, वो मोहल्ले में भी हैं, उस मोहल्ले में भी हैं, उस मोहल्ले में भी है, नौसारी में भी है, सूरत में भी है, बिल्लीमोरा में भी है, वापी में, भरूच में, हर जगह अल्लाह के रसूल कितने हैं, हर जगह मौजूद हैं। मैं कहता हूँ हर जगह की बात ही नहीं है, मलकुल मौत को देखें, मलकुल मौत, अल्लाह के रसूल के हदीस मुबारक सरकार इरशाद फरमाते हैं कि मलकुल मौत के सामने सारी दुनिया के लोग एक खुंचे, सारी दुनिया एक खुंचे की तरह है, और मलकुल मौत ऐसे यानी ये खुंचा रखा हुआ है ना, सारी दुनिया के लोग मलकुल मौत को नज़र आते हैं, तो जिस जो जो जब जब मरना है, मिसाल के तौर पर एक बस का एक्सीडेंट हुआ उसमें 40 को मरना है हिंदुस्तान में, और दूसरी जगह हिंदुस्तान ही में एक जगह यानी कि 40 को मरना है, एक जगह 20 को मरना है, एक जगह 15 को, एक जगह 1 को, एक जगह 2 को, एक जगह 3 को मरना है, और फिर यानी कि पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, अरब, इराक, ईरान, हर जगह तो लोगों को मरना है, इंग्लैंड, अमेरिका, हर जगह मरना है, मलकुल मौत को हर एक की रूह खींचनी है, कैसे खींच लेते हैं, कैसे हर जगह पहुँच जाते हैं, कहते सरकार फरमाते उनके पास तो दुनिया खुंचे की तरह है, एक खुंचे की ख्वान की तरह है, वो बस ऐसे उठा लेते हैं ऐसे उठा लेते हैं, अब ये उठा रहे हैं ऐसे ऐसे उठा रहे हैं, दुनिया से बंदा उठ गया, लेकिन जब जो मर रहा है ना उसके पास तो वहाँ मलकुल मौत सामने होते हैं, उसके पास तो मलकुल मौत फरिश्तों के साथ आ जाते हैं और उसकी रूह खींच रहे होते हैं, उसकी रूह खींच रहे होते हैं मरने वाले के पास, लेकिन यहाँ मलकुल मौत का आलम यह है कि वो खुंचे की तरह यानी उठा लेते हैं, बस ऐसे उठा लिया चले बंदे चले, 40 को एक साथ एक जगह से उठा लिया एक्सीडेंट, हाँ अब 40 उठने थे यानी मरने थे 40, 42 लोग बस में थे, 40 को मरना था तो 40 उठाए, 2 बच गए, कहते 2 बच गए बाकी सब के सब मर गए, ये क्यों बचे, मलकुल मौत छोड़ कर गए हैं, अभी तेरी जिंदगी बाकी है, बाकी है, इसके लिए अगर तेरी ज़िंदगी का वक्त आया होता तो तुझे भी उठा जाता, हाँ तो बहरहाल कहने का मकसद ये है कि अल्लाह ने अपने बंदों को अगर इल्म-ए-ग़ैब अता फरमाया है
और अगर अता फरमाया है तो उससे वो खुदा नहीं हो जाते ना खुदा के बेटे हो जाते हैं। तो ए ईसाइयों, तुम्हारा गैब के ज़रिए से ये दावा करना कि वो खुदा के बेटे, कहते ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अल्लाह गैब जिसे अता फरमाता है वो जानता है। आगे देखें, अल्लाह तबारक व तआला आगे फरमाता है, हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहाम कैफ यशा, वही अल्लाह है, वही अल्लाह, अब ये दूसरी बात, वही अल्लाह है जो तुम्हें माँ के पेट में, रहम में, अरहाम कहते हैं माँ के पेट को, माँ के पेट में रहम में जैसे चाहता है तुम्हारी तस्वीर बनाता है। वही अल्लाह है जो तुम्हारी माँ के पेट में तुम्हारी जैसी तस्वीर चाहता है बनाता है। पहले एक बात बता दूं, देखिए माँ का पेट एक है, उससे अगर तीन बेटे पैदा होते हैं तीनों की शक्लें अलग अलग है, अगर जुड़वा भी होते हैं सेम सेम हमें लगते हैं लेकिन फिर भी उनमें कुछ ना कुछ फ़र्क होता है, सेम हमें लगते हैं कि सेम है लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ फ़र्क होता है ना। हाँ, अगरचे बज़ाहिर हमारी निगाहों से ऐसा लगता है कि यार सेम है, सेम है, लेकिन अगर यानी कि हम देखें दोनों को सामने खड़ा कर दें तो फिर पहचान आ नहीं, इसमें इसमें थोड़ा सा फ़र्क है, थोड़ा सा फ़र्क है। अच्छा, ये तो चेहरों की बात हुई, फिंगरप्रिंट्स, फिंगरप्रिंट्स ये अंगूठे के निशान जो हैं पूरी दुनिया में हर इंसान के अलग है, हर इंसान के अलग है। ये कारीगिरी अल्लाह ने फरमाई कि किसी का मैच नहीं होता, किसी का मैच नहीं होता, हाँ सबके अलग फिंगरप्रिंट्स है, ये अल्लाह की ये सूरत अल्लाह ने बनाई। दूसरी बात ये कि आप देखें, एक बीज आपने डाला है ना, मिसाल के तौर पर आपने अगर अमरूद उगाया तो वो उस पेड़ से सारे अमरूद ही पैदा होंगे, सबकी शक्ल सूरत एक छोटे बड़े होंगे लेकिन सब एक ही जरा एक ही तरह के होंगे, तो अमरूद ही पैदा होंगे, पपइये के दरख्त से पपइये ही पैदा होंगे, तरबूज के वेल से तरबूज ही आप तोड़ सकते हैं, आम के दरख्त से आम ही टूटेंगे। ये नहीं हो सकता कि आपने आम की गुठली डाली और फिर आम की गुठली से एक ऐसा दरख्त उगा कि जिसमें आम भी लगते हैं, बोर भी लगते हैं, है ना, इमली भी लगती है, उसमें अमरूद भी लगते हैं, ऐसा नहीं हो सकता। हाँ, जो बीज डालोगे उसी का दरख्त उगेगा और वैसे ही फल आपको दोबारा मिलेंगे। हाँ, लेकिन एक इंसान है कि जो माँ के पेट, यानी कि मर्द भी एक है औरत भी एक है और दोनों ही से चार तीन चार पाँच औलादें पैदा हुई लेकिन सब अलग अलग है, सब अलग अलग है। अच्छा, कोई गोरा है तो कोई सांवला है तो कोई काला है, एक ही माँ बाप की औलाद है लेकिन अलग अलग है। अच्छा, ये अल्लाह की कुदरतें देखें, अल्लाह की कुदरतें देखें कि कोई पूरा मुकम्मल बच्चा पैदा होता है, आपने सुना होगा कि भाई एक लड़का यानी कि पैदा हुआ, फिर उसके बाद दो तीन या पहले दूसरे तीसरे तीन मर्तबा तो ऐसा हुआ कि बच्चा गिर गया था, बच्चा गिर गया था, रहा ही नहीं, रहा ही नहीं, फिर रहा, लड़का पैदा हुआ, फिर दो तीन बार गिर गया, फिर लड़की पैदा हुई, फिर दो तीन बार गिर गया, फिर लड़का पैदा होता है, ऐसा ये अल्लाह की कुदरतें हैं। कुछ बच्चे ऐसे पैदा होते हैं कि जिन्हें पेटी में रखना पड़ता है, कच्चे पैदा होते हैं, कुछ ऐसे मजबूत वजनदार पैदा होते हैं कि आते ही दुनिया में आते हैं वैसे ही, यानी कि जो है बड़े क्यूट से लगते हैं, प्यारे से गोल मटोल से पैदा होते हैं, कोई बिल्कुल दुबला पतला पैदा होता है, कोई गोरा, कोई काला, कोई यानी कि नाकिस, कोई कामिल, ऐसे पैदा होते हैं। अच्छा, हर एक की तकदीर भी लिख दी जाती है माँ के पेट ही में, कौन कितना जिएगा, कितना रिस्क मिलेगा, है ना, कौन खुशनसीब होगा, कौन बदनसीब होगा, ये सब लिखा जाता है। अच्छा, अब ये अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह माँ तुम्हारी माँ के पेट में अल्लाह तुम्हारी तस्वीर बनाता है, हालांकि वहाँ तस्वीर बनाने अल्लाह नहीं आता, फरिश्ता आता है, फरिश्ता आता है, अल्लाह फरिश्ते को भेजता है, फरिश्ता जाता है, यानी कि देखें सबसे पहले जब नुतफ़ा करार पाता है, मियाँ बीवी मिले तो एक नुतफ़ा ठहर गया, अब जब नुतफ़ा ठहरा तो 40 दिन ये रहता है, फिर खून का लोथड़ा बनता है वो 40 दिन रहता है, तो फिर गोश्त का लोथड़ा बनता है फिर वो 40 दिन रहता है, तो फिर ये 120 दिन के बाद जो है उसके अंदर रूह फूंकी जाती है, रूह फूंक दी जाती है, अब उसमें जान आ जाती है, उसकी हार्ट बीट चालू हो जाती है 120 दिन के बाद, यानी कि 4 महीने के बाद, 120 दिन के बाद, ये 40 दिन के बाद जो है ये शक्ल बदलता गया, यहाँ तक कि 120 दिन में उसमें जान फूंक दी गई। इसीलिए वैसे तो देखिए एक मसला बयान कर दूं कि हमल गिराना, अगर हमल ठहर गया तो अब उसे गिराया जाता है कि भाई चलो गिरा दो, अभी हमको बच्चा नहीं चाहिए,
हालांकि आप पहले ही से उसका इंतज़ाम करें कि बच्चा ठहरे ही नहीं तो वो ज़्यादा मुनासिब है। लेकिन अगर गिराना चाहें तो अगर आपकी मजबूरी है, मजबूरी क्या कि मिसाल के तौर पर एक बच्चा मौजूद है, उसे माँ दूध पिला रही है, इसके लिए आप दूसरा बच्चा नहीं चाहते कि दूसरे बच्चे के लिए या पहले बच्चे के लिए नुकसान होगा, दूध पिलाना, दूध बंद हो जाएगा, दूध पिलाने में नुकसान होगा, इसलिए आप थोड़ा सा फासला करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपने गिराया तो जायज़ है, ये उज़्र है। या औरत बहुत कमज़ोर है, बीमार है, इस वजह से आप नहीं रखना चाहते और आपने बच्चे को गिरा दिया तो जायज़ है। लेकिन बिला वजह गिराना मकरूह है, बिला वजह उसे गिरा देना ये मकरूह है, नहीं गिराना चाहिए, अच्छी बात नहीं है, है ना। लेकिन अगर इस डर और खौफ से कि यार एक तो है, अगर दूसरा आ गया तो खर्चा बढ़ जाएगा, उसे भी उसका भी खर्चा यानी आ जाएगा, खाना पिलाना पड़ेगा उसे, उसका खर्चा डबल हो जाएंगे, एक तो है दूसरा भी आ, डबल खर्च हो जाएगा, अगर इस खौफ से गिरा तो हराम है, फिर आप गुनहगार होंगे। इसलिए कि अल्लाह फरमाता है ला तक्तुलू औलादकुम खशियत इमलाक, है ना, तुम फ़क्र फाका के खौफ से, गरीबी के खौफ से तुम अपने बच्चों को कत्ल ना करो। हाँ, ये खौफ ना रखो, इसलिए कि वो दूसरा आएगा वो अपना रिस्क साथ में लेकर आएगा, तेरे रिस्क से वो कुछ लेने वाला नहीं है। जब आप अकेले थे तो आपको 5000 तनख्वाह थी, अब जब आपकी शादी होगी तो 10000 तनख्वाह हो जाएगी, आपका अगर पहला बच्चा होगा तो 15000 तक आप पहुंच चुके होंगे, हाँ जब दूसरा आएगा तो 17-18 तक पहुंच चुके होंगे, 20 तक पहुंच जाएंगे दूसरे में, और फिर इसी तरह औलाद बढ़ेगी तो आपकी तनख्वाह भी बढ़ेगी। तनख्वाह नहीं बढ़ेगी, आप सोचेंगे कि यार कंपनी वाला तो वही तनख्वाह कितने सालों से दे रहा है, या मुझे तो देखें कि जब से मैं यहाँ हूँ वो एक ही तनख्वाह है, लेकिन अल्लाह इंतज़ाम फरमा देगा, अल्लाह ज़रिए पैदा फरमाएगा कि फिर आप एक कंपनी से तनख्वाह ये कमाते होंगे, अल्लाह आपके जहन में डालेगा भाई बंदे ये भी तो कर, तुझे यहाँ से भी रिस्क मिल जाएगा, तो आप दूसरे में भी हाथ डालोगे, वहाँ से भी आपकी इनकम शुरू हो जाएगी, वहाँ से भी शुरू हो जाएगी, तो अल्लाह वो दूसरा आएगा वो अपना रिस्क खुद लेकर आएगा, आपके ज़िम्मे नहीं है, अल्लाह आपको उसकी रोज़ी भी अता फरमाएगा। बहरहाल तो अल्लाह माँ के पेट में जो है ये सूरत पैदा फरमा, फरिश्ते को भेजता है वो ये सारे काम करता है, लेकिन ये काम किया फरिश्ते ने, लेकिन रब फरमाता है मैंने किया, सूरत मैं बनाता हूँ, क्यों, इसलिए कि फरिश्ते ने जो काम किया अल्लाह के हुक्म से किया है, अल्लाह ने उसे कहा तो ऐसी सूरत बना, उसने वैसी सूरत बनाई है, है ना। अल्लाह भेजता है जहाँ, अब 120 दिन हो गए ना, जाकर रूह फूंक किया तो अल्लाह नहीं फूंकता, हालांकि रब फरमाता है कि फिर मैं उसमें रूह फूंकता हूँ, अल्लाह नहीं फूंकता, अल्लाह फरिश्ते को भेजता है, जा फूंक किया आता है, हाँ बस एक दम कर दिया, बच्चा जीना शुरू कर देता है, उसमें सांस आ जाती है, उसमें रूह आ जाती है, वो जिंदा हो जाता है। तो ये सारे काम, तो ये ऐसे ही है जैसे कि एक बादशाह है ना, कहते हैं कि उस बादशाह ने पूरे हिंदुस्तान को फतह किया, या फला शहर को फतह किया, फला मुल्क को फतह किया, हालांकि फतह तो लश्कर ने किया, वो बादशाह तो ऐसे बैठा हुआ था, देख रहा था खाली मैदान में, तलवार उठाई नहीं, तलवार उठाई नहीं, बैठा था ऐसे देख रहा था और सिर्फ ऑर्डर दे रहा था, हाँ ऐसा करो वैसा करो, वो कहते बादशाह ने फतह कर लिया, भाई काम तो सिपाहियों ने किया, भाई काम सिपाहियों ने किया, लेकिन ये सिपाही तो थे नौकर किसके, बादशाह के, तो ये सारा काम बादशाह का हुआ। ऐसे ये फरिश्ते ये काम करते हैं अल्लाह के हुक्म से, तो सारा काम अल्लाह का है, तो अल्लाह जैसे चाहता है वैसे यानी कि माँ के पेट में सूरत पैदा फरमाता है, ला इलाहा इल्लल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम, कोई माबूद नहीं सिवाय अल्लाह के जो गालिब हिकमत वाला है, उस पर कोई गालिब नहीं आ सकता, वो सब पर गालिब है, वो सब पर गालिब। अच्छा, ये अल्लाह ने इसलिए फरमाया कि नसरानियों का कहना ये था, ईसाइयों का कहना ये था कि बस आखिरी बात बता रहा हूँ, ईसाई कहते थे, कुरान में भी इसका जिक्र है कि हते ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम जो है वो मिट्टी का परिंदा बनाते, खिलौना परिंदा बनाते मिट्टी का, ऐसे मिट्टी का परिंदा बनाते कीचड़ से, फिर उसके बाद उसमें फूंक मारते तो वो परिंदा उड़ने लग जाता, उसमें जान आ जाती, वो उड़ने लगता परिंदा बनकर। कुरान ने इस मौजज़े का जिक्र कुरान में फरमाया, अल्लाह ने कुरान में बयान फरमाया। तो अब ये ईसाई कहते हैं कि आपने देखा नहीं हते ईसा में तो ये पावर था कि वो मिट्टी का परिंदा बनाते और फूंक मारते तो उड़ने लगता था, तो फिर तो ये तो अल्लाह के बेटे हुए ना, ये तो अल्लाह के बेटे हुए। तो ये अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह ताला जैसी चाहता है रहम में, है ना, सूरत बनाता है एक नुतफे से, अल्लाह की ये सारी कारीगरी होती है, वो जैसी चाहता है सूरत बनाता है और जैसी मखलूक चाहता है बनाता है, और अल्लाह वो कादिर है कि नुतफे से हज़रत ईसा को पैदा फरमाया, बग़ैर नुतफे के आदम को पैदा फरमाए,
ये अल्लाह की कुदरत है। तो जो पैदा करे नुतफे से वो खुदा है, और जो नुतफे से पैदा हो वो बंदा है। पता चला हज़रत ईसा खुदा नहीं हो सकते, ना खुदा के बेटे हैं, वो तो एक अल्लाह के बंदे हैं। ये अल्लाह ने इससे यानी कि दलील ईसाइयों को ये दी है। आगे की आयतें इंशाल्लाह, और रहम के ताल्लुक से कुछ बातें इंशाल्लाह या तो मैं आइंदा तफसीर में बयान करूँगा, और आगे की आयतों की भी तफसीर इंशाल्लाह आइंदा इतवार में बयान होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।